पहले तो सबको गुड इवनिंग, मेरा नाम हरमन है। तो शायरी का माहौल थोड़ा ठंडा पड़ गया है तो गर्म किया जाए। तो जब शायरी की बात आती है तो जॉन साहब का नाम सबसे ऊपर आता है, तो जॉन साहब की एक शायरी से मैं शुरुआत करना चाहूँगा कि चारा साजों की चारा साजिशें, कि चारा साजों की चारा साजिशें, दर्द बदनाम तो नहीं होगा कि हाँ दवा दो मुझे, कि हाँ दवा दो मुझे, लेकिन बस इतना बदला दो आराम तो नहीं होगा। कि मैं जो गज़लें लेकर आया हूँ ना, वो कुछ ऐसा है ना कि हर एक आशिक की ना ज़िंदगी ऐसी है ना कि रोलर कोस्टर, समझते हैं? पहले ब्रेकअप, फिर मूव ऑन, फिर आफ्टर मूव ऑन वाला फेस। तो ब्रेकअप से शुरू करते हैं, मूव ऑन तक जाएंगे। ब्रेकअप ऐसा है कि दिल टूटा आशिक और दिल जले आशिक दो आशिक होते हैं। मैं थोड़ा दिल जला हूँ, तो सुनिएगा कि आज फिर लिखा है कुछ उसके लिए, कि आज फिर लिखा है कुछ उसके लिए, कुछ अल्फाज लिखे हैं जो टूट चुके हैं हमारे, वो ख्वाब लिखे हैं। कि जो कभी अपना कहता था हमको, कि जो कभी अपना कहता था हमको, आज महफिलों में हमें बेगाना बताता है। कि जो कभी कहता था अपना हमको, आज महफिलों में हमें बेगाना बताता है। कि नहीं थी मोहब्बत तो कह देता हमसे, कि नहीं थी मोहब्बत तो कह देता हमसे, क्यों ये मजबूरी का बहाना लगाता है। और बेवफाई की मिसाल हैं आप, और बेवफाई की मिसाल हैं आप, यूं छोड़कर हमारे सिर इल्ज़ाम लगाना दिखता है। कि हम भी समझते थे मोहब्बत को अनमोल कभी, कि हम भी समझते थे मोहब्बत को अनमोल कभी, लेकिन हुई है जब से मुलाकात उससे, लेकिन हुई है जब से मुलाकात उससे, तब से चल गया पता, कि तब से चल गया पता कि इश्क भी बाज़ारों में सरेआम बिकता है। कि आज फिर लिखा है कुछ, एक बात लिखी है जो छोड़ गई थी ना तुम, कि जो छोड़ गई थी ना तुम, जलाकर मैंने फिर वो आज किताब लिखी है। कि तू मत आना लौट कर जिंदगी में मेरी, कि तू मत आना लौट कर जिंदगी में मेरी, भले ही तू आज भी मोहब्बत है हमारी, कि अब हमें तेरी अना नहीं है, कि अब हमें तेरी अना नहीं है, जा मानते तुझे अब हम अपना खुदा नहीं है। अब थोड़ा मूव ऑन फेस पे चलते हैं। तो मूव ऑन फेस पे जाने से पहले ना, मैं थोड़ा सा एक शायरी मेरी नहीं है, मुकुल शर्मा, आपने नाम सुना होगा शायद से, उसकी एक छोटी सी शायरी है, तो मैं उससे शुरुआत करूँगा। कि किसी को ज़ख्म मिला, किसी को ज़ख्म मिला, किसी को रसवाई मिली, मैं मोहब्बत में पक्का था, मुझे तन्हाई मिली। तो मूव ऑन स्टोरी की ओर चलते हैं। तो इस गज़ल का शीर्षक यह है कि मैं बढ़ गया आगे, कि चल मैं बढ़ गया आगे, अब तुझे याद नहीं करूँगा। कि चल मैं बढ़ गया आगे, अब तुझे याद नहीं करूँगा, बस वादा चाहिए तेरा, कि बस वादा चाहिए तेरा कि तू अब मेरी यादों में नहीं आएगा। कि तेरी हर चीज़ तुझे लौटा दूँगा मैं, तेरी हर चीज़ तुझे लौटा दूँगा मैं, बस तू भी मुझे मेरा दिल वापस लौटा कर जाएगा। लेकिन बस तेरे साथ मिलकर जो बिताए हैं, लेकिन बस तेरे साथ मिलकर जो बिताए हैं लम्हे, उन्हें मैं सहज के रख लूँ क्या? जो तेरे साथ बिताए हैं लम्हे, उन्हें मैं सहज के रख लूँ क्या? बाकी और कुछ नहीं चाहिए मुझे, कि बाकी और कुछ नहीं चाहिए मुझे, इन लम्हों से ही तेरे इश्क का स्वाद मैं थोड़ा थोड़ा चख लूँ क्या? कि चल मैं बढ़ गया आगे, लेकिन तू भी अब मुझसे अनजान बन जाएगा ना, कि तू भी अब मुझसे अनजान बन जाएगा ना, जो मिले हम रास्ते में कभी, जो मिले हम रास्ते में कभी, तो मुझे देखकर यूं मुस्कुराएगा ना ना। कि चल झेले हैं पहले भी दुख तेरे लिए कहीं, कि चल झेले हैं पहले भी दुख तेरे लिए कहीं, एक और बार झेलता हूँ, बस एक फरियाद है तुझसे, कि बस एक फरियाद है तुझसे, मोहब्बत का ना सही मैं दोस्ती का रिश्ता चाहता हूँ।
कि मोहब्बत का ना सही मैं दोस्ती का रिश्ता चाहता हूँ, भले ही ना करे तू इश्क मुझसे, कि भले ही ना करे तू इश्क मुझसे लेकिन मैं तुझसे आज भी बातें करना चाहता हूँ, कि भले ही ना करे तू इश्क मुझसे लेकिन मैं तुझसे आज भी बातें करना चाहता हूँ, कि चल मैं बढ़ गया आगे तेरे साथ को भुलाता हूँ लेकिन यार मैं आज भी तेरे साथ रहना चाहता हूँ, कि चल मैं बढ़ गया आगे। तो अब मूव ऑन फेस के बाद ना मैं एक सच्ची बात बोलूँगा, लड़के ऑफेंड मत होना। तो ब्रेकअप के बाद का जो फेज़ होता है ना, तो कुछ ऐसा होता है कि ना जो लड़के होते हैं ना वो पहले के 20-25 दिन ना बहुत खुश रहते हैं, ये सच्ची बात है, लड़के खुश रहेंगे कि छुटकारा मिल गया उससे, ऐसी थी वैसी थी। लड़कियां पहले के 20-25 दिन रोएंगी और फिर वो 20-25 दिन के बाद ना वो जो चीज़ें होती हैं स्वैप हो जाती हैं, लड़कियां होती हैं नॉर्मल और लड़का ना फिर पूरी ज़िंदगी ऐसे घूमता फिरता है कि छोड़ गई वो यार, फिर आ जा ज़िंदगी में वापस। तो यो मूव ऑन के बाद वाला जो फेज़ है ना, तो उसके लिए एक लिखा था कि चल यार सच बता, कि चल ना यार सच बता क्या तू मुझे ऐसे देख पाएगा, जैसी छोड़ कर गया था तू मुझे वैसे ही टूटा बैठा हूँ आज भी, कि जैसे छोड़ कर गया था तू मुझे वैसे ही टूटा बैठा हूँ आज भी, क्या तू मुझे समेट पाएगा, आज भी तेरी यादों के जख्म मेरे दिल में लहरते हैं, कि आज भी तेरी यादों के जख्म मेरे दिल में लहरते हैं, क्या तू उन जख्मों को भर पाएगा, कि चल ना यार सच बता क्या तू मुझे ऐसे देख पाएगा, कि अब भी हंसता हूँ मैं, कि अब भी हंसता हूँ मैं बस मुस्कुराना छोड़ दिया है, कि अब भी हंसता हूँ मैं बस मुस्कुराना छोड़ दिया है, कि ये लाइनें आप सब रिलेट करेंगी, जब अपने महबूब के साथ किसी जगह घूमने जाते हैं ना तो यादें वहाँ बस जाती हैं, आप सोच लीजिए कि आप गए हैं। तो सुनिएगा कि अब हंसता हूँ लेकिन मुस्कुराना छोड़ दिया है, कि जहाँ जहाँ थी यादें थी अब उन जगहों पे जाना छोड़ दिया है, कि आ जाना तू भी, आ जाना तू भी जब भी हो दिल तेरा तू मुझे उन्हीं जगहों की चौखट पर पाएगा, कि आ जाना तू भी जब भी हो दिल तेरा तू मुझे उन्हीं जगहों की चौखट पर पाएगा, लेकिन बस इतना बतला क्या तू वो मेरी मुस्कुराहट वापस ला पाएगा, कि चल ना यार सच बता क्या तू मुझे ऐसे देख पाएगा, कि तेरी हर एक चीज़ मैंने संभाल कर रखी है, कि तेरी एक चीज़ मैंने संभाल कर रखी है बस उसे इस्तेमाल नहीं करता हूँ, जब भी देखता हूँ उस हर चीज़ को मैं तेरी यादों में डूब जाता हूँ, कि जब भी देखता हूँ हर एक उस चीज़ को मैं तेरी यादों में डूब जाता हूँ, कि मुझे तैरना नहीं आता, कि मुझे तैरना नहीं आता मुझे बचा लेगा ना, कि यार सच बता तू मुझे ऐसे देख लेगा ना। चलिए अब कुछ शेरों की तरफ चलते हैं। तो मौसम ठंडा हो रहा है, ठंड का मौसम आ रहा है, सब ठंडे कपड़े निकालेंगे अपने, मेरे भी निकाले तो उसका भी एक शॉल निकल गया। तो तब ये शेर लिखा था कि तेरी हर बात संभाल कर रखी है, कि तेरी हर याद संभाल कर रखी है, जो कही थी तूने वो बात हर बात दिमाग में रखी है, और तू कहती थी ना, और तू कहती थी ना कि संभल कर रहा करो ठंड में, कि तू कहती थी ना कि संभल कर रहा करो ठंड में, इसलिए जो दी थी ना तूने शॉल मैंने वो आज भी संभाल कर रखी। अगला शेर कुछ ऐसे है कि एक दिल टूटा आशिक जब अपने दोस्तों में बात करता है ना तो वो एक दिल अजब सा टूटता है, जैसे आप बहुतों का टूटा भी होगा आज शायरी की महफिल में। तो ये शायरी ऐसे लिखी थी कि शायरी ऐसी थी कि आज भी ये दिल पल पल अश्रु बहाता है, कि आज भी ये दिल पल पल अश्रु बहाता है, कि यारों की सजी महफिल में जब उसका नाम छिड़ जाता है। तो इस गज़ल का अगला शेर ऐसा है कि दुनिया झूठी है, दुनिया झूठी है भूखी है दिखावे की, दुनिया झूठी है भूखी है दिखावे की, ये बात हमेशा सताएगी, हमेशा साथ रहूंगी, कि हमेशा साथ रहूंगी कहकर छोड़ गई वो मुझे, कि हमेशा साथ रहूंगी कह के छोड़ गई वो मुझे, धोखा इंसान की फितरत है ये बात उसी ने समझाई थी।
एक शायर जब अपनी बातें समझाता है ना तो कुछ इस तरह कैसे दिखता है कि मरने के बाद भी हम अफसानों में याद आते रहेंगे, कि मरने के बाद भी हम अफसानों में याद आते रहेंगे, अपनी कलम से तालाब सजाकर हम रेगिस्तानों में महफिल सजाते रहेंगे, कि मरे हैं मिटे नहीं हैं हम, कि मरे हैं मिटे नहीं हैं हम, शरीर ही तो जला है पर रूह से आज भी यही हैं हम। अगला शेर है कि एक बार देखा था उन्हें, एक बार देखा था उन्हें, अब लोग ना हमें देखने आया करते हैं, एक बार देखा था उन्हें, अब लोग हमें देखने आया करते हैं, कभी हम भी जाया करते थे चौखट पर उनकी, कि कभी हम भी जाया करते थे चौखट पर उनकी, और अब हमारी कब्र पर आशिक मुरादों की चादर चढ़ाया करते हैं। कि लोगों को ना प्यार और मोहब्बत में फ़र्क नहीं पता, प्यार ना ऐसे बदलने वाली चीज़ है कि आज हुआ कल किसी और से हो गया, मोहब्बत है ना वो लाइफ टाइम होती है। तो ये शेर ऐसा लिखा था कि प्यार का क्या है हुजूर, प्यार का क्या है हुजूर, वो तो बदल जाया करता है हर मुका पे, प्यार का क्या है हुजूर, वो तो बदल जाया करता है हर मुका पे, हम इश्क के मुरीद हैं इबादत किया करते हैं, आप तो भूल जाते हो गैरों को देखकर, कि आप तो भूल जाते हो गैरों को देखकर, हम गैरों में भी हर मर्तबा आपको देखा करते हैं। आखिरी कुछ शेर ऐसे हैं कि तेरी तस्वीर को आज भी सहज कर रखा है, तेरी तस्वीर को आज भी सहज कर रखा है, तू साथ नहीं है तो क्या हुआ, कि तू साथ नहीं है तो क्या हुआ, तुझे दिल में तो पास ही रखा है। कि ऐसा होता है ना कि एक तरफा प्यार हमारे भाई जूझ रहे हैं, क्यों भैया एक तरफा प्यार तो ऐसा दर्द निकलता है एक तरफे आशिक की दिल से, कि देखिए ऐसा है कि माना कि वो मोहब्बत है किसी और की, कि माना कि वो मोहब्बत है किसी और की, फिर भी इबादत तो वो हमारी है, कि माना कि वो मोहब्बत है किसी और की, फिर भी इबादत तो वो हमारी है, ज़िंदगी तो कर दी है उसके नाम, कि ये ज़िंदगी तो कर दी है उसके नाम, अब तो भले खुदा जान भी ले ले हमारी। कि तुम पागल हो, कि तुम पागल हो सिर्फ चांद को देखने एक दफ़ा, तुम पागल हो सिर्फ चांद को देखने एक दफ़ा, हम उसकी एक झलक में भी हर पल चांद का दीदार किया करते हैं, तुम तारों को देखते हो जी भर के, तुम तारों को देखते हो जी भर के, हम बस उसकी आँखों में देखकर ही पूरा जहां देखा करते हैं। एक बार जब दिल टूट जाता है ना तो दोबारा किसी से मोहब्बत करने का दिल नहीं करता, प्यार दो तीन बार हो सकता है, मोहब्बत एक ही बार होती है। तो ये शेर ऐसा था कि मन ही नहीं करता, कि मन ही नहीं करता, बिल्कुल ही नहीं करता, इन आँखों ने भी देखकर जगमगाना छोड़ दिया है, इन आँखों ने भी चेहरों को देखकर जगमगाना छोड़ दिया है, जब से गया है ना तू, कि जब से गया है ना तू, ये दिल किसी दूसरे दिल से मिलने की ज़िद ही नहीं करता। कि कुछ आखिरी शेर है उसके बाद मैं, कि आँखें बंद करूं, कि आँखें बंद करूं तो आजकल तेरा चेहरा नज़र आता है, ये दिल जो कभी शांत था अब तेरी बकबक सुनने प्यार की चौखट पर रोज़ आता है। कि आँखें बंद करूं तो आजकल तेरा चेहरा नज़र आता है, ये दिल जो कभी शांत था आज तेरी बकबक सुनने प्यार की चौखट पर रोज़ आता है, कि प्यार हो गया है उससे, कि प्यार हो गया है उससे, ये दिल अब उसे चाहता है, पर डरपोक है कमबख्त, डरपोक है कमबख्त बड़ा, कहने से घबराता है। कि वो हमें पढ़ सके, कि वो हमें पढ़ सके इतनी उसकी तालीम नहीं, कि वो हमें पढ़ सके इतनी उसकी तालीम नहीं, जान निकल जाती है एक दफ़ा देखकर, जान निकल जाती है एक दफ़ा देखकर, नजरें उनकी हैं जालिम बड़ी, अपनों से कर खफा, अपनों से कर खफा, गैरों से मोहब्बत करते हो, अपनों से कर खफा, गैरों से मोहब्बत करते हो, कि जता कर वफा दगा भी करते हो, तुम भी गालिब कमाल करते हो।
कि इस बार भी इश्क रह गया अधूरा, कि इस बार भी इश्क हमारा रह गया अधूरा, शायद उन्हें वफा पसंद नहीं आई हमारी। कि इस बार भी इश्क अधूरा रह गया हमारा, शायद उन्हें वफा पसंद नहीं आई हमारी, और चल पड़ी किसी और की नौका, और चल पड़ी किसी और की नौका, और फिर एक बार गालिब ये दिल हमारा टूट कर लौट आया। आखिरी शेर है, फिर मैं आपसे ज़्यादा चाहूँगा कि आशिक का तो काम है मोहब्बत करना, कि आशिक का तो काम है मोहब्बत करना, बाकी मुकम्मल होना उसकी मर्ज़ी है। कि आशिक का तो काम है मोहब्बत करना, बाकी मुकम्मल होना उसकी मर्ज़ी है, पर दिल ना टूटे कभी किसी शायर का, पर दिल ना टूटे कभी किसी शायर का, ये मेरे टूटे दिल की अर्जी है। तो अब मुकुल शर्मा जी के एक आखिरी शेर, मुझे बहुत पसंद है वो शेर, तो मैं उससे ख़त्म करना चाहूँगा कि जब पुराने जख्म भर जाते हैं ना, तो इंसान नई मोहब्बत करने की कोशिश करता है। तो वो शेर ऐसा था कि अब मोहब्बत से नहीं किनारा करेंगे, क्या मोहब्बत से नहीं किनारा करेंगे, हम इस दिल को फिर आवारा करेंगे, कि पुराने जख्म भर गए हैं अब, कि पुराने जख्म भर गए हैं हम, कि चलो अब हम इश्क दोबारा करेंगे।